ठंडा मौसम आया नहीं कि सबसे पहली प्रॉब्लम खांसी जुखाम, ठीक है ना। तो दोस्तों अगर आप भी परेशान हैं खांसी जुखाम से, कफ से, तो इस वीडियो को पूरा देखना। आज का जो मैं नुस्खा आपको बताऊंगी, ये नुस्खा आपके चाहे कितना भी पुराना जुखाम हो, कितना भी पुराना कफ जमा हुआ है छाती में, दोस्तों ये पिघला करके निकाल देगा। अगर आपको साथ में खांसी भी आ रही है, सांस फूलती है आपकी, तो आपका जो सांस फूलने की प्रॉब्लम है तो उसको भी ये सही करेगा। आप थोड़ा सा चलते हो आपकी सांस फूल जाती है, थोड़ा सा आप सीढ़ियाँ चढ़ते हो आपकी सांस फूल जाती है, इसका मतलब दोस्तों आपके छाती पर कफ जम चुका है। तो इस नुस्खे को आप जरूर ट्राई करना। नुस्खा तैयार करने के लिए आपको लेना है, सबसे पहली सामग्री लेनी है आपको काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर। काली मिर्च जो होता है दोस्तों, ये एंटीबायोटिक की तरीके से काम करता है। ये हर तरीके के इन्फेक्शन को खत्म करता है और कफ को पिघला करके बाहर कर देता है। साथ ही साथ दूसरी सामग्री आपको लेनी है, ये है दोस्तों लौंग। यहाँ पर मैंने फूल वाला लौंग लिया है, आपको फूल वाला लौंग ही लेना है। आपको किसी भी पंसारी की दुकान पर या फिर ऑनलाइन आपको लौंग काली मिर्च आराम से मिल जाएगा। तो जो लौंग होती है ये भी, इसमें भी एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं और ये हर तरीके की सर्दी जुखाम खांसी को जड़ से खत्म करता है और कफ को पिघला करके बाहर निकाल देता है। तो आपको करना क्या है, आपको लेनी है काली मिर्च। आप 8 से 10 काली मिर्च ले लीजिए, काली मिर्च के दाने, और करीबन 7 से 8 आपको लेनी है लौंग, ठीक है ना। मैं थोड़ा ज़्यादा सा बना करके आपको बता दे रही हूँ, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इन दोनों चीज़ों को ले करके तवे पर डाल करके इसको भून लीजिए। धीमी आंच पर आपको इसे भूनना है, काली मिर्च को और लौंग को अच्छे से ब्लैक होने तक आप इसे भून लीजिए। और उसके बाद में इसको ठंडा करके आप इसका एक बारीक पाउडर बना लीजिए। ये देखिए यहाँ पे मैं इसको इसी तवे पर मैं थोड़ा सा कूट दे रही हूँ ताकि ये पाउडर फॉर्म में आ जाए, यानी कि पाउडर बन सके। आपको इसे बारीक पाउडर बनाना है। अब इसे हम कर लेंगे एक कटोरी में और वापस से हम क्या करेंगे, तवे को रखेंगे गैस पर और यहाँ पे लेना है आपको गुड़। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने डार्क कलर का गुड़ लिया है, आप कोई सा भी गुड़ ले सकते हैं, लेकिन अगर डार्क कलर का गुड़ मिल जाए तो और भी अच्छा है। तो ये गुड़ हम क्या करेंगे, इसमें से एक डली मैंने गुड़ की इसी में तवे पे डाल दिया है और अब हम थोड़ा सा गुड़ और डालेंगे। अगर आप चम्मच से नापेंगे तो 2 चम्मच भर करके आपको गुड़ डालना है इस तवे पर। ये देखिए तवा ले लीजिए या फिर कोई कटोरी ले लीजिए, कोई सा भी बर्तन आप ले सकते हो, ठीक है ना। अब इसमें मैंने 2 चम्मच भर करके गुड़ डाल दिया है और अब इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा धीमी आंच पर इस गुड़ को हम पिघलाएंगे। अब यहाँ पे हमें लेना है क्या, अदरक यानी कि जिंजर। अदरक का हम 2 इंच का टुकड़ा ले लेंगे और इसको अच्छी से हम ग्रेट कर लेंगे। आप चाहो ग्रेट का यानी कि इसको हम कद्दूकस कर लेंगे, तो 2 इंच का टुकड़ा हम कद्दूकस करके इसमें डाल देंगे इसी गुड़ में। आप देख सकते हैं गुड़ भी हमारा अच्छे से मेल्ट हो चुका है। बिल्कुल धीमी आंच पर यानी कि मध्यम आंच पर इसको आपको पकाना है, नहीं तो फिर गुड़ टाइट हो जाएगा, ठीक है ना। बिल्कुल धीमी आंच पर पकाइएगा। आप चाहें तो इसकी जगह पर, यानी कि जैसे यहाँ पे मैंने अदरक लिया है, इसकी जगह पर आप सौंठ का पाउडर भी ले सकते हो। जो अदरक को सुखा करके पाउडर बनाया जाता है, तो सौंठ का पाउडर भी ले सकते हो या फिर अदरक का जूस भी ले सकते हो, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे काली मिर्च और लौंग का ये पाउडर। सारी सामग्री डाल करके इसे करीबन हम आधा मिनट के लिए इसको हम पकाएंगे। धीमी आंच पर पकाना है दोस्तों, इसको हमें बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है। अगर आप इसे बहुत देर तक पकाते रहोगे तो ये बहुत टाइट हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल आधा मिनट के इसे पकाना है और ये जो अदरक है ये सारा अच्छे से पक करके बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। दोस्तों अदरक जो होता है कफ को पिघलाता है, बाहर निकालता है, खांसी को खत्म करता है, गले में जो खांसी की वजह से गले में इन्फेक्शन हो जाता है उसको भी ये खत्म करता है, बैक्टीरिया को समाप्त करता है, ठीक है ना। जो इन्फेक्शन हो जाता है जुकाम की वजह से, तो इस वजह से ये खांसी होती है, वो बैक्टीरिया को खत्म करेगा और सर्दी जुकाम कफ को बिल्कुल जड़ से बाहर कर देगा, ठीक है। तो आप इसे आधा मिनट के पका लीजिए। अब ये आप देख सकते हैं नुस्खा बन करके बिल्कुल तैयार हो चुका है। मैं बहुत बेहतरीन नुस्खा आपको बता रही हूँ, कोई भी इसका साइड इफेक्ट नहीं है और ये बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक आपके घर में अगर काला नमक है तो काला डाल दीजिए और सेंधा है तो सेंधा डाल दीजिए। अगर आप चाहें तो इसको कर सकते हैं। अगर आपको खांसी नहीं आ रही है तो आप नमक ना डालें, स्किप कर दीजिए
और इसमें थोड़ा सा मैंने 1 चुटकी नमक डाल दिया है सेंधा वाला। और अब इस सभी चीज़ों को अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। और उसके बाद में आपको क्या करना है, इसको ठंडा करके आप किसी कटोरी में इसको या फिर किसी शीशी में आप इसको भर करके रख लीजिए। तो यहाँ पे मैं कटोरी में कर ले रही हूँ आपको दिखाने के लिए, ठीक है ना, ताकि मैं आपको अच्छे से समझा सकूँ। दोस्तों बहुत बेहतरीन नुस्खा है, एक बार ही आप इसे यूज करेंगे, कितनी भी भयंकर जुखाम हो, कितना भी भयंकर कफ हो, कितना भी भयंकर खांसी हो, आप देखना एक बार के ही यूज में आपको इसका फायदा मिलेगा। यानी कि एक बार ही इसका आप सेवन करोगे तो आपकी सर्दी खांसी जुखाम बिल्कुल आराम मिलेगा, कफ आपका पिघलने लगेगा, ठीक है ना। तो आपको करना क्या है दोस्तों, आपको अगर कोई बड़ा लोग खा रहे हैं ना, कोई बड़े खा रहे हैं, तो ये देखिए 1/4 चम्मच आप इसमें से लीजिए और इसको मुंह में रखिए और रख करके आप जैसे टॉफी चूसते हैं उस तरीके से इसको आप चूस करके खाइए, इसका जूस अंदर जाने दीजिए। और इसके आधे घंटे तक आपको कुछ भी पानी वगैरह कुछ नहीं लेना है। अब अगर आप किसी छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो क्या करें कि आप ये देखिए मैंने जैसे उंगली में लिया है, तो बिल्कुल जरा सा उंगली से आप बच्चे को चटा दीजिए। आप देखना एक बार के ही प्रयोग में, एक बार ही इसका सेवन करोगे, आपको देन देर आराम मिलेगा। तो इस नुस्खे को आपको पूरे दिन में 3 बार लेना है। आपकी सर्दी खांसी जुखाम, अगर आपको खांसी नहीं आ रही है तो सर्दी जुखाम कफ जड़ से खत्म हो जाएगा, सारा सीने में जमा कफ आपका पिघल करके निकल जाएगा। इस तरीके से इस नुस्खे को आप लगातार 3 दिन तक यूज कर लीजिए तो आपकी सर्दी खांसी जुखाम जड़ से खत्म हो जाएगा, कफ आपका पहले दिन से ही पिघल करके बाहर निकल जाएगा। यानी कि पूरा छाती, यानी कि पूरा जो आपका सीना फेफड़ा है ना, वो बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा, किसी भी प्रकार का कोई इन्फेक्शन नहीं रहेगा। बहुत अच्छा नुस्खा मैंने आपको बताया है, इसे आप ट्राई करना। और इस नुस्खे को आप एक साथ बना करके किसी भी डिब्बी में भर करके रख सकते हैं। आप इसे सर्दियों के मौसम में बना लीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। एक बार बना करके रख लीजिए, जब किसी को सर्दी खांसी या फिर कफ की प्रॉब्लम हो या फिर सर्दी जुकाम हो सिर्फ, तो आप आराम से इसको खिलाइए। आप देखना पूरी सर्दी भर आपको आराम रहेगा। बहुत बेहतरीन नुस्खा है दोस्तों। जब कफ जम जाता है सीने में, छाती में, तो घर घर की आवाज़ आती है। जब आप लेटते हैं ना तो घर घर की आवाज़ आती है। आप इसे ट्राई करिए, बिल्कुल आपका जो जुखाम है, जो खांसी बिल्कुल अच्छी हो जाएगी, यानी कि अच्छा हो जाएगा। ये बहुत बेहतरीन तरीका मैंने बताया है। आप बच्चे को, बड़ों को, बूढ़ों को, किसी को भी दीजिए, ये बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा। तो इसे लगातार 3 दिन से ज़्यादा यूज मत करना, सिर्फ 3 दिन तक यूज करें ना। वैसे तो आपका जो जुखाम है 1 दिन में ही अच्छा हो जाएगा, ठीक है ना दोस्तों। तो इस तरीके से इसे यूज करिए। वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो में, उसके साथ होता है कि नमस्कार।